दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने फोन के आवाज को बढ़ा सकते हो, फोन के आवाज को आप कैसे इंक्रीज कर सकते हो। क्योंकि दोस्तों आप में से काफी सारे लोगों ने कमेंट किया था, बोला था कि हमारे फोन का जो आवाज है वो काफी कम हो गया है। जब भी हम अपने फोन में कोई वीडियो देखते हैं, गाने सुनते हैं या हमारे पास जब भी कोई भी कॉल आता है तो रिंगटोन काफी स्लो बजता है, काफी कम आवाज फोन से निकलता है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको इस प्रॉब्लम का सलूशन बताने वाला हूं कि कैसे आप इसको ठीक कर सकते हो, कैसे आप इसको सॉल्व कर सकते हो। क्योंकि दोस्तों जब हम मार्केट से नया फोन खरीदते हैं उस टाइम हमारे फोन का जो आवाज होता है वो काफी तेज होता है, काफी लाउड होता है। जैसे जैसे हम अपने फोन को यूज करने लगते हैं आवाज काफी ज्यादा स्लो हो जाता है, काफी धीरे हमें सुनाई देता है। तो दोस्तों अगर आप इसको ठीक करना चाहते हो तो वीडियो को पूरा जरूर देखना, क्योंकि आज के इस वीडियो में आपको जो ट्रिक्स बताने वाला हूं इनको आप यूज करके आप अपने फोन के आवाज को लगभग 200% तक बढ़ा सकते हो, यानी डबल कर सकते हो। तो इसलिए वीडियो को पूरा जरूर देखना और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। अब चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों अब चलिए मैं आपको बताता हूं कि कैसे आप अपने फोन के आवाज को डबल कर सकते हो, आवाज को आप कैसे बढ़ा सकते हो। देखो दो वजहों से हमारे फोन का जो आवाज है वो कम होता है। काफी सारे लोग अपने फोन को दुकान पर दिखाते हैं, बोलते हैं कि हमारे फोन का जो आवाज है वो कम हो चुका है, इसको ठीक कर दो। देखो आपको अपने फोन को दुकान वगैरह पे नहीं दिखाना है। आपको सबसे पहले क्या करना है, आपको अपने फोन के स्पीकर ग्रिल में देखना है। ठीक है, आपके फोन में यहां पर स्पीकर होगा, आपको यहां पर चेक करना है कि स्पीकर के ग्रिल में डस्ट तो नहीं है, यानी कचरा तो नहीं है। और दोस्तों डस्ट होने की वजह से हमारे फोन का जो आवाज है वो फोन से बाहर नहीं निकल पाता है और आवाज काफी स्लो सुनाई देता है। तो दोस्तों आपको इसको क्लीन करना होगा, आपको अपने फोन के स्पीकर को क्लीन करना होगा, तभी दोस्तों आपके फोन का जो आवाज है वो तेज बाहर निकलेगा। ठीक है, तेजी से बाहर निकलेगा। तो इसके लिए आपको एक ब्रश लेना है। ठीक है, आपको एक सॉफ्ट ब्रश लेना है, ब्रश से अपने फोन के स्पीकर को क्लीन करना है। हल्का सा आपको सिर्फ ब्रश से इस तरह करना है और दोस्तों आप देखोगे डस्ट बाहर निकल जाएगा। तो आपके फोन का जो आवाज है वो आसानी से बाहर निकल पाएगा और आपको काफी तेज सुनाई देगा। क्योंकि जब हम मार्केट से नया फोन खरीदते हैं उस टाइम जो ग्रिल होता है, जो स्पीकर होता है वो बिल्कुल क्लीन होता है, इस वजह से आवाज काफी तेज हमें सुनाई देता है, अच्छे से बाहर निकल पाता है। तो दोस्तों आपको ब्रश लेना है, ब्रश से इसको क्लीन करना होगा। मैं आपको दिखा दूं, अगर मैं यहां पर आपको टॉर्च से दिखाऊं तो दोस्तों आप यहां पर देखोगे तो आप देख सकते हो व्हाइट कलर का काफी ज्यादा डस्ट हमारे फोन के स्पीकर में भरा है। ठीक है, और इस वजह से हमारे फोन का जो आवाज होता है वो काफी स्लो हमें सुनाई देता है। आप इस तरह टॉर्च से आप देखोगे तो दोस्तों आपको दिखेगा। और यहां पर आप ऊपर भी देख सकते हो, जो ऊपर स्पीकर होता है ग्रिल क्लीन नहीं है। ठीक है, काफी ज्यादा डस्ट भरा पड़ा है। तो दोस्तों आपको इसको क्लीन करना होगा, साफ करना होगा, तभी आपके फोन का जो आवाज है वो तेज सुनाई देगा। आप देख सकते हो जितने भी ग्रिल हैं यहां पर स्पीकर है। ठीक है, और इसमें आप देख सकते हो होल है, काफी सारे होल हैं जो कि डस्ट की वजह से बंद हो गए। आपको इनको क्लीन करना होगा और दोस्तों जब आप कॉल पर बात करोगे आपको अच्छे से आवाज सुनाई देगा। ठीक है, पहला रीजन है डस्ट, दूसरा है पानी। काफी टाइम ऐसा होता है कि हमारे फोन में पानी चला जाता है, स्पीकर में पानी चला जाता है, जिस वजह से हमें आवाज काफी स्लो सुनाई देता है। ठीक है, तो दोस्तों अगर आपके फोन में पानी गया है, स्पीकर में पानी गया है, तो दोस्तों आपको क्रोम ब्राउजर को ओपन करना है। ठीक है, आपको जाना है क्रोम ब्राउजर में, गूगल सर्च करना है और यहां पर आपको टाइप करना है फिक्स माई स्पीकर। ठीक है, और इसको आपको सर्च करना है, फिक्स माई स्पीकर लिखकर आपको सर्च करना है। आपको एक वेबसाइट मिलेगा fixmyspeaker.com, आपको इस पर टैप करके ओपन करना है। ठीक है, इसके बाद दोस्तों आपको यहां पर टैप करना है, आपको यहां पर टैप करना है। आपका जो फोन है वो वाइब्रेट होगा, काफी सारे बीप प्ले होंगे। ठीक है, जिससे दोस्तों अगर आपके फोन में पानी गया है, स्पीकर में पानी गया है, ऑटोमेटिक बाहर निकल जाएगा। ठीक है, ये जो वेबसाइट है काफी अच्छे से काम करता है। सिंपली आपको यहां पर सिर्फ टैप करना है। ठीक है, और आपके फोन से काफी सारी आवाजें बाहर निकलेंगी, अलग अलग टाइप की आवाजें बाहर निकलेंगी।
जिससे साथ में अगर पानी होगा तो दोस्तों पानी भी बाहर निकल जाएगा। ठीक है, तो आप इस वेबसाइट से भी अपने फोन की आवाज को बढ़ा सकते हो। अब इसके बाद अगर आपके फोन का आवाज नहीं बढ़ता है, ये सब करने के बाद भी आवाज नहीं बढ़ता है, तो दोस्तों आपको अपने फोन में एक छोटा सा एप्लीकेशन इंस्टॉल करना है। आपको जाना है प्ले स्टोर में। प्ले स्टोर में जाने के बाद आपको यहां पर सर्च करना है गुड डेव। ठीक है, आपको यहां पर एक एप्लीकेशन मिलेगा वॉल्यूम बूस्टर गुड डेव। ठीक है, आपको यहां से इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है। 3.8 MB का छोटा सा एप्लीकेशन है। ठीक है, आपको यहां से इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है। दोस्तों आप इस एप्लीकेशन से अपने फोन के आवाज को बहुत ही आसानी से बूस्ट कर सकते हो, बढ़ा सकते हो। 4.3 की काफी अच्छी रेटिंग है। आप देख सकते हो 50 मिलियन से भी ज्यादा बार इसको इंस्टॉल किया जा चुका है। आपको इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करके ओपन करना है। दोस्तों जब आप इस एप्लीकेशन को ओपन करोगे, ठीक है, इस एप्लीकेशन को आप ओपन करोगे, ये हाफ स्क्रीन में ओपन होता है। ठीक है, फुल स्क्रीन में ओपन नहीं होता है। आपको एप्लीकेशन को ओपन करना है। जब आप एप्लीकेशन को ओपन करोगे कुछ इस तरह का एप्लीकेशन ओपन होगा। ठीक है, 50% वॉल्यूम पर ये सेट है। आपको इसको इस तरह बूस्ट करना है। ठीक है, इस तरह आपको इसको बूस्ट करना है। आप देख सकते हो 60% तक हमने आवाज को बूस्ट कर दिया। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये जो एप्लीकेशन है ये 100% वर्किंग एप्लीकेशन है। ठीक है, आप इससे अपने फोन की आवाज को बढ़ा सकते हो। आपको सिर्फ इसको बूस्ट करके एप्लीकेशन को बंद कर देना है। ये बैकग्राउंड में रन करता रहेगा। आप जो भी चीजें देखोगे, जो भी चीजें सुनोगे, आवाज आपको काफी तेज सुनाई देगा। आपके फोन से काफी तेज आवाज निकलेगा। ठीक है, आपको 60% से ज्यादा इसको बूस्ट नहीं करना है। अगर आप 60% से ज्यादा इसको बूस्ट करोगे, आपके फोन का जो स्पीकर है वो फट सकता है, खराब हो सकता है। तो इसलिए आप इसको सिर्फ 60% ही बूस्ट करना। ठीक है, 60% पर ही आपको काफी तेज रिजल्ट मिलेगा, काफी अच्छा रिजल्ट मिलेगा, काफी तेज आपको आवाज सुनाई देगा। ठीक है, आप अगर सेटिंग पर टैप करोगे, सेटिंग पर टैप करोगे, आपको यहां पर एक ऑप्शन मिलेगा सेटिंग्स। आपको सेटिंग्स पर टैप करना है। ठीक है, आपको यहां पर एक ऑप्शन मिलेगा मैक्सिमम अलाउड बूस्ट। ओके, आप यहां पर देख सकते हो 60% पर सेट है। अगर आप 100% करके 100% बूस्ट कर दोगे, ठीक है, 100% आवाज को बढ़ा दोगे, आपके फोन का जो आवाज है वो बढ़ तो जाएगा, लेकिन स्पीकर फट सकता है, खराब हो सकता है। तो इसको आप 60 से ज्यादा मत करना। ठीक है, तो दोस्तों इस तरह इसका सेटिंग करना है, इसको यूज करना है। और मैं आपको गारंटी देता हूं कि आप इस एप्लीकेशन से अपने फोन की आवाज को बढ़ा सकते हो। ठीक है, तो उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मैं ऐसे ही नॉलेजफुल वीडियोस बनाता रहता हूं। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।